हेलो फ्रेंड्स, पेंगुइन एक ऐसा जानवर है जो समुद्र के खारे पानी को भी पी सकता है। और दोस्तों, क्या आपको पता है दुनिया में लगभग हर साल 27,000 पेड़ों को केवल टॉयलेट पेपर बनाने के लिए काट दिया जाता है। और दोस्तों, आपको बताते चलें कि ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा पीने योग्य पानी का भंडार मौजूद है। और दोस्तों, आपको पता है टिटोनी एक ऐसा पक्षी है जो केवल छूने से मर जाता है। और यह भी एक रोचक बात है कि घोड़ा खड़ा होकर और खरगोश आंखें खोलकर सो सकता है। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी? लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।